नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेडिसिन विजन चैनल में। दोस्तों आज हम जो दवाई लेके आए हैं, एक कप्सिल एडीसी सिरप इस नाम से सहजानंद हेल्थ केयर इन्होंने बनाई है। एक गुजरात बेस्ड कंपनी है दोस्तों। इसकी कुल कीमत जो है ये 55 रुपये है और 2 साल तक का एक्सपायरी टाइम ड्यूरेशन इस दवाई का मिल जाता है। अभी ये दवाई कहाँ पे यूज़ की जाएगी, इसकी जानकारी से पहले अगर आपने हमारे चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और साथ ही में पास ही दिए गए बेल नोटिफिकेशन बटन को भी दबाएं, ताकि जो नए नए वीडियोस रहेंगे मेडिसिन की जानकारी के वो आपको मिलते रहेंगे। दोस्तों आज का जो मेडिसिन है, इसका जो मेन कंटेंट है ये एम्ब्रोक्सिल हाइड्रोक्लोराइड, डेक्ट्रोमिथाइलोप्रोपेन हाइड्रोक्लोब्रोमाइड और सिट्राजिन डाइहाइड्रोक्लोराइड और मेथनॉल सिरप है। जैसे कि आप इस फोटो से ही जानकारी ले सकते हो कि ये दवाई छोटे बच्चों को खांसी में इस्तेमाल की जाती है। साथ ही में ये खांसी जो कप्सिल एडीसी सिरप है, ये सिर्फ सूखी खांसी के लिए नहीं इस्तेमाल की जाती। ये दवाई बलगम वाली खांसी के लिए इस्तेमाल की जाती है। जो गले में जो अकड़न आ जाती है छोटे बच्चों को, तो उसको कम करने के दवाई काम करने वाली है। साथ ही में डेक्ट्रोमिथाइलोप्रोपेन और हाइड्रोक्लोराइड सिट्राजिन डिहाइड्रेट, ये नाक से जो पानी आता है, आंखें लाल हो जाती है, उस समय इस दवाई का इस्तेमाल किया जाता है। तो ये ख्याल रखें कि ये दवाई डॉक्टर की सलाह से आपको लेना है। इसका डोज क्या है ये डॉक्टर आपको नियंत्रित करके दे सकते हैं। 5 ml से 10 ml तक का डोज आप डॉक्टर की सलाह से ले सकते हो। साथ ही में दोस्तों अगर ये दवाई लेने के बाद आपको बच्चों को नींद आ जाती है तो ख्याल रखें कि इसका जो डोज है डॉक्टर की सलाह से ही नियंत्रित रखें। दिन में 3 बार ये दवाई लेनी है, खाने से पहले या खाने के बाद आप ये दवाई ले सकते हो। और पानी, बच्चों को जो आप पानी देने वाले हो ये गुनगुना पानी दे, ताकि बच्चों को खांसी में ज़्यादा जो बलगम आता है तो वो कम हो जाएगा। दोस्तों इस दवाई में सब बस इतनी ही जानकारी है। अगर आपको ये दवाई के साइड इफ़ेक्ट ये बता देता हूँ, अगर इस दवाई का डोज अगर ज़्यादा हो जाता है तो बच्चा नींद आ जाती है, बच्चों को उल्टी हो सकती है। मलमली के कारण उल्टी होना एक लाभदायी नहीं है। तो ये ख्याल रखें कि जो डोज है डॉक्टर की सलाह से ही आप देना है, ज़्यादा डोज ना दें। और साथ ही में अगर और एक और ख्याल रखें, अगर बच्चा नींद में हो तो भी ये डोज ना दे। कौन सी भी दवाई अगर बच्चा नींद में हो तो ना दे, ताकि उसका साइड इफेक्ट बॉडी पे हो जाता है और बच्चा कोई दवाई ले नहीं पाता है। दोस्तों इस दवाई की जानकारी बस इतनी ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो शेयर सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को। धन्यवाद। आपका दिन मंगलमय हो।